हेलो फ्रेंड्स। आज हम फिर से एक नए एपिसोड के साथ यहाँ पर आए हैं और मैं आपको इस समय जो हमारे घर के बाहर चल रहा है कोरोना वायरस, उससे लड़ने के लिए और उससे हमारी प्रतिरोधक क्षमता या हमारी इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए एक घर में बनाने वाला एक सिंपल सा, आप कह सकते हैं कि आयुर्वेदिक या एक घर की चीज़ों से बना हुआ जो ज़रूर से सबके यहाँ पर अवेलेबल होगा, मैं वो चीज़ आपको बताऊंगी। ये बहुत समय से हम लोग यूज़ कर रहे हैं और इससे कभी भी खांसी, ज़ुकाम, कफ की समस्या हम लोगों को नहीं होती है। तो ये मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। तो इसको कैसे बनाना है आइए देखते हैं। उसके लिए आपको बेसिकली 4 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक है, सबसे पहले है काली मिर्च। काली मिर्च बेसिकली सबके पास अवेलेबल होती है घर में, तो एक काली मिर्च। दूसरी चीज़ है हल्दी। हल्दी बहुत अच्छी एंटीबायोटिक और क्या बोलते हैं, प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाली, हमारे घर के, हमारे इंडियन खाने में यूज़ होने वाली चीज़ है। ये डॉक्टर्स ने यहाँ तक बोला है कि ये कैंसर से फाइट करने में हमको मदद करती है, तो ये इतनी पावरफुल हर्ब है जो हमारे किचन में होती है। तीसरी चीज़ है लौंग। लौंग भी खांसी, ज़ुकाम और कफ को भगाने में बहुत अच्छे से हमारी मदद करती है। तो सारे जो काढ़े भी हम जो बनाते हैं, चाहे वो आयुर्वेद का हो या फिर ये घर में जो हम बनाते हैं, उसमें लौंग ज़रूर यूज़ होती है। और उसके अलावा जो चौथी चीज़ है वो है हनी। हनी या शहद, ये आप कोई भी डाबर का या पतंजलि का ले सकते हैं। ये बेसिकली इसको गोल्ड या लिक्विड गोल्ड भी बोलते हैं आयुर्वेद की भाषा में, क्योंकि ये इसमें बहुत अच्छे और हमारी इम्यूनिटी बूस्टर वो होते हैं। और इसके अलावा ये क्योंकि मीठी होती है, तो ये बच्चों को देने में ज़्यादा आसान रहती है। कोई भी चीज़ अगर बच्चों को उसमें मिला के दी जाए तो बच्चे भी बड़ी खुशी खुशी इसको खा लेते हैं। तो आइए हम बनाते हैं। मैं 1 चम्मच के लिए आपको बताऊंगी। ये जैसे बच्चे को या जो भी घर में नॉर्मल वेट वाला है, वो एक दिन में 1 चम्मच इस को यूज़ कर सकता है, इस काढ़े को यूज़ कर सकता है। अगर किसी को ज़्यादा कफ है तो ये 2 टाइम भी आप बना के उनको 1 चम्मच दे सकते हैं। और अगर कोई वेट ज़्यादा है जिसका, वो भी इसको यूज़ कर सकता है 2 बार। कभी कभी आप 2.5 चम्मच भी इसको दे सकते हैं। तो इसके लिए 1 चम्मच बनाने के लिए आपको एक काली मिर्च और 1 लौंग लेनी है। ये चीज़ याद रखिए कि ये लौंग में ये फूल होना चाहिए। ये फूल जैसे आप देख सकते हैं, जो इसका राउंड राउंड सेक्शन होता है, इसमें जो भी प्रॉपर्टीज़ या जो भी खूबियाँ होती हैं वो इसी में ही होती हैं। तो ये ज़रूर हो, ये ज़रूर ध्यान दीजिएगा। इसको लेकर के आप अच्छे से कूट लें। फ्रेंड्स, ये हमने कूट लिया है। अब इसको हम एक बोल में ट्रांसफ़र करें। ये अच्छे से एकदम महीन पिस गया है या बिल्कुल फाइन ग्राउंडिंग हो गई है इसकी। अगर बच्चों को दे रहे हैं तो ज़्यादा फाइन ग्राउंडिंग करनी पड़ती है, क्योंकि वो उनके मुंह में आता है तो फिर वो पीने नहीं लगते हैं। तो अगर बड़ा है तो थोड़ा दरदरा होगा तो भी चलेगा, बड़े लोग तो इसको यूज़ कर लेते हैं। और इसमें हम क्या करेंगे, करीब करीब 1 से 1.5 चम्मच शहद का मिलाएंगे। ये हमारा कफ के लिए बड़ा ही अच्छा सॉल्यूशन कह सकते हैं, या घर का ही एक तरह का कफ सिरप बन गया है। इसमें हमको 1 चुटकी हल्दी डालनी है। अगर कोई ज़्यादा पीना चाहे या ज़्यादा जिसको हल्दी पसंद हो तो वो 2 चुटकी भी डाल सकता है। इसको थोड़ी देर अच्छे से मिक्स करिए। ये आप थोड़ा ज़्यादा बना के भी रख सकते हैं ताकि 2 से 3 दिन तक चले। और ये स्टोर करेंगे तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। इसको आप दूध के साथ, गर्म पानी के साथ
दोनों के साथ आप इसको पी सकते हैं, या नॉर्मल भी इसको 1 चम्मच खा सकते हैं। इसके अलावा 2 चीज़ें ऑप्शनल हैं जो कि आप इसमें और ऐड कर सकते हैं। वो है, अगर आपके पास में तुलसी पत्ता पड़ा हो, सूखा भी हो या ताज़ा हो, तो वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। और या फिर ड्राई जिंजर या जिसे हम सौंठ भी कहते हैं, तो 1 चुटकी इसकी सौंठ भी आप इसमें डाली जा सकती है। तो ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही लाभदायक सिरप कह सकते हैं आप इसको। और ये बूढ़ों बच्चों सबके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये बहुत इम्यूनिटी बढ़ाता है और कफ कोल्ड सब चीज़ों से लड़ने में हमारी मदद करता है। आशा है आप लोग घर पर होंगे, सेफ होंगे। थैंक यू।